एग्जॉस्ट हटा दिया गैस। देखो एक्चुअली डीपी किलर गैस हटाने से भी ना मतलब इंजन में अभी देखते हैं। बहुत लाउड है ना। यस रिस्की हो ये साउंड। So hey guys, welcome back in new video. So अभी जाएगा हम थोड़ा सा विवेक विहार। एग्जॉस्ट हटाएगा सोच रहा है थोड़ा सा, ऐसे 1-2 दिन के लिए चलाएगा एग्जॉस्ट हटा के। So let's go guys। उसके बाद आगे क्या करेगा वही से देखा जाएगा। पहले तो सबसे पहले एग्जॉस्ट निकाल लेगा, कैसे साउंड आता है बाद में चेक करो guys। यही साउंड लेकिन हमको बहुत मज़ा है यहाँ, बस ऐसे निकाल रहे हैं हम टाइम पास के लिए। यही साउंड हमको बहुत मज़ा लगता है, ज़्यादा साउंड भी नहीं देता है और सिंपल है। आप लोग को सुनाई दे रहा है कि नहीं, सुन के देखो। यही साउंड हमको बहुत बढ़िया लगता है, बहुत सिंपल है। और गैस कल हम एक शॉर्ट वीडियो अपलोड किया था, उसमें बहुत लोग कमेंट कर रहा था, उसमें अच्छे से डिटेल ही नहीं बताया हम। एक्चुअली डीपी किलर गैस हटाने से भी ना मतलब इंजन में कुछ भी आज तक हमको तो प्रॉब्लम नहीं हुआ है। हम जितना भूखा है, मेरा तो बहुत हो गया, साल हो गया ये, आज तक हमको ऐसे प्रॉब्लम तो नहीं दिए। इंजन ऑयल ज़्यादा खाता है नहीं खाता है, इंजन ऑयल भी इतना खाता है बोल के नहीं हमको, क्योंकि आइडिया नहीं है, क्योंकि हम टाइम टू टाइम वो करता है, सर्विसिंग करता है, तो ऐसे तो कभी दिक्कत नहीं हुआ है और इंजन में कुछ प्रॉब्लम नहीं हुआ है। और पुलिस को लेके चालान वालान का भी कुछ आज तक नहीं हुआ है। तो वैसे जिसको निकालना है निकाल सकता है, वो आपका ऊपर में है। साउंड तो बहुत अच्छा देता है, बहुत शूटिंग वाला साउंड आता है बेसी होके, और पुलिस का भी कुछ दिक्कत नहीं है, साउंड इतना ज़्यादा लाउड नहीं होता है। वैसे पता नहीं क्या हो रहा है, मौसम ऐसे होने से ना हमको बाइक चलाने भी और मज़ा आता है, और बाइक बहुत स्मूथ लगता है पता है। ऐसे मौसम में, ठंडा मौसम में बाइक का इंजन ठंडा रहता है, उसका वजह से होता है कि पता नहीं बाइक अलग से स्मूथ लगता है भगाने के लिए भी ना। यहाँ में कराया गया, बने क्या ना, खुला है, खुला होने से यहाँ में कर लेगा डायरेक्ट। ये कॉल क्यों नहीं उठाता है तू? कॉल क्यों नहीं उठाया? हम पूछेगा सोच रहा था, आज लगा देगा क्या बोल के। क्लास प्लेट को बोल रहा है, नहीं एग्जॉस्ट को निकालेगा थोड़ा सा, एग्जॉस्ट को निकालेगा। नहीं अभी करेगा क्या आप? अभी करेगा बोले से अभी करने देना था। अभी देखो ये नॉर्मल साउंड आ रहा है। एग्जॉस्ट को निकाल लो ना। हाँ हम वीडियो बना रहा था ना, तो उसके लिए एग्जॉस्ट का टाइम पास तुमको डाल देगा। ये ईटानगर सबसे एकदम टॉप मैकेनिक। सो गाइस अब यहाँ पे बनाते हैं हमेशा।
जितना बार भी बने अच्छा काम कर देता है लेकिन ना इसका आप सुबह वैसे हम बंद कर रहे थे पत्थर खाने मन नहीं मजा नहीं मत नहीं ले रहे हो वो निकल गया अभी देखते हैं बहुत लाउड है ना गैस अभी बताओ कैसे लग रहा है साउंड गैस साउंड तो बहुत भयानक हो रहा है भाई दिस इज टू मच मैन पुलिस वाला देखना पड़ेगा गैस रिस्की हो गया साउंड भाई गैस साउंड पिकअप भी बढ़िया है थोड़ा पास पिकअप भी बढ़िया लग रहा है ओ भाई गैस उतर रहा अभी मिली था पिकअप बढ़ गया गैस सीरियसली बढ़ गया एग्जॉस्ट में वेस्ट होता है ना उसका वजह से बढ़ गया थोड़ा शायद भाई पिकअप फील हो रहा है गैस भाई मजा आ रहा है लेकिन हाँ एक तो साउंड गैस काली लगा देगा लेकिन हम भाई गाड़ी खत्म हो जाएगी ऐसे होने से गैस एक बार बढ़िया से साउंड सुनाते हैं आप लोग को हम हाँ आइडिया नहीं रहा हमको भी हाँ गैस देखो साउंड अभी बहुत रिस्की है गैस बहुत तावर थोड़ा आवाज आ रहा है एक बार बढ़िया से वहाँ पे किया था वीडियो ऑफ हो गया भी गए वजह से व्हीली मार रहे बोल के कर रहा था भाई साउंड तो भाई बहुत रिस्की है तो कुछ अलग ही सीन हो रहा है गैस एक दोस्त का घर आया हुआ था घर जाएगा अभी ब्लॉक पर बने रहो वैसे से साउंड तो बहुत बढ़िया हो गया गैस
भाई अभी गैस अभी भगाने में जो मजा आ रहा है ना अलग लेवल का मजा आ रहा है गैस। ये देखो ईटानगर का अंदर पास, यहाँ पे साउंड कैसे आता है गैस, देखता है अभी। रिस्की है गैस, लेकिन पुलिस पकड़ने से हो गया खत्म, मेरा खेल खत्म।